Good morning, dear friends. Welcome you all in another interesting lecture on morphology of flowering plants. In the last lecture, we have completed placentation and aestivation, that is the arrangement of ovules inside the ovary and arrangement of sepals and petals in the flower. In today's lecture, we will take the last topic from this unit, that is the inflorescence, according to the revised syllabus for 2020-21 session. If you have not watched my previous lectures on morphology, please watch the previous lectures first, then you will understand this very lecture very easily. Let me first of all select the highlighter so that I can highlight the important points on the screen. So let us start with the inflorescence. The next important concept from morphology of flowering plants is the inflorescence. You know, for example, if there is a plant and in plant hundreds of flowers are formed in a plant. Right, and the for example, if this is the axis on which flowers are born, right, this is an axis on which flowers are born, and what is the arrangement of these flowers on this axis? That arrangement of flowers is called the inflorescence. Simply, the arrangement of flowers on the floral axis is called the inflorescence. कि इस इतने सारे फ्लावर्स जो प्लांट्स में होते हैं उस जिस पे उस एक्सिस पे जिस पे बनते हैं क्या अरेंजमेंट है इन फ्लावर्स का? That arrangement of flowers on the floral axis is called the inflorescence, right? तो इन मतलब है इनफ्लोरेसेंस में एक फ्लावर नहीं होता है, देयर आर हंड्रेड्स ऑफ फ्लावर्स प्रेजेंट इन वन इनफ्लोरेसेंस. ठीक, अब जो ये एक्सिस है, फ्लोरल एक्सिस है जिस पे फ्लावर्स बनते हैं, देयर इज अ स्पेशल टर्म फॉर दिस दैट इज कॉल्ड द पेडेंकल. दैट मींस द फ्लोरल एक्सिस जहां पर इनफ्लोरेसेंस होता है, ऑन व्हिच द इनफ्लोरेसेंस इज अरेंज्ड, दैट एक्सिस इज कॉल्ड द पेडेंकल. वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. Pedicle is the axis or the floral axis on which the inflorescence is arranged, right? Now this inflorescence is divided into two main types. The first is the racemose type of inflorescence and second is the cymose type of inflorescence as according to your textbook. There are some special types of inflorescences also, but these are not mentioned in your syllabus, so we will discuss only racemose type of inflorescence and cymose type of inflorescence. Let us discuss these types one by one. First is the racemose type of inflorescence. Racemose type of inflorescence is that type of inflorescence in which hundreds of flowers are present, right? क्योंकि inflorescence है बहुत सारे flowers होंगे, but जो इसमें floral axis होती है जिसको हमने कहा pedicle होता है, that floral axis does not terminate into a flower. जो इस floral axis का tip होता है उस पर flower नहीं बनता है. जब flower नहीं बनता तो it grows indefinitely, ये बढ़ती रहती है, and flowers are formed laterally. जो इसके लेटरल पार्ट्स होते हैं उस पे फ्लावर बनते रहते हैं, लेकिन इसके टिप पे कभी फ्लावर नहीं बनता है, एंड दिस टिप ग्रोज इनडेफिनेटली. ये जो टिप है ये इनडेफिनेटली ग्रो करता है, राइट. दिस टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस इज कॉल्ड रेसमोस इन्फ्लोरेसेंस, राइट. दैट मीन्स इन दिस टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस द मेन एक्सिस, दैट मेन एक्सिस इज कॉल्ड पेडेंकल, जो मैंने पहले ही कहा, ग्रोज इनडेफिनेटली, giving rise to lateral and auxiliary flowers. जो बाकी नीचे जो ये axis है इसमें laterally flowers बनते रहेंगे, ठीक. लेकिन जो ये flowers इसमें बनेंगे नीचे, इनका एक special arrangement होता है, that arrangement is called the acropetal arrangement or acropetal manner. That means the flowers born on this peduncle are arranged in acropetal manner. What is this acropetal manner? Acropetal manner का मतलब है जो young flowers होंगे वो टिप की तरफ होंगे, दीज आर यंग फ्लावर्स, राइट. और जो ओल्ड फ्लावर्स होंगे दे आर प्रेजेंट टुवर्ड्स द बेस ऑफ द बेस ऑफ द पेडेंकल, राइट. दैट मींस जो नए नए फ्लावर्स हैं वो टिप की तरफ, एपेक्स की तरफ बनते रहेंगे, और जो ओल्ड फ्लावर्स हैं वो बेस की तरफ होंगे, right? This arrangement of flowers is called the acropetal. That means youngest at the apex and oldest at the base. That means अगर आपको इस, for example, इस diagram में सबसे youngest flower देखना है तो आपको apex पे देखना पड़ेगा, मतलब apex side में. Apex पे तो flower नहीं बनता इसका. And जो अगर आपको oldest flower देखना है तो आपको इसके base पे जो flower होगा वही oldest flower होगा. This arrangement of flower is called acropetal manner of arrangement of flowers. Now इस रेसमोस के भी दो सब टाइप्स हैं. दिस रेसमोस इन्फ्लोरेसेंस इज ऑफ
two subtypes. First is a simple race moss and second is the compound race moss on the basis of branching, right? Simple race moss का मतलब है जो pedankle है वो unbranched होता है और डायरेक्टली फ्लावर इसी एक्सिस पे बनते हैं। और कंपाउंड क्या है, सबसे पहले जो पेडेंकल है वो ब्रांचड होगा, पेडेंकल पे भी छोटे छोटे पेडेंकल बनेंगे, ठीक, जिन पे फिर फ्लावर्स बन जाएंगे, ठीक। सिंपल में जो पेडेंकल होता है अनब्रांचड होता है और कंपाउंड में वो पेडेंकल ब्रांचड होता है। तो इनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। Let us first take the simple race moss type of inflorescence. So it is that kind of race moss inflorescence. Race moss inflorescence का मतलब है tip पे flower नहीं होता है pedankle के, tip grows indefinitely, flowers are borne laterally. This is race moss inflorescence. तो अब simple race moss क्या है? It's a that type of race moss inflorescence in which the pedankle is unbranched. Pedankle unbranched होता है। अब इस diagram में देख लो, this is the pedankle. This is the pedankle. अब इस पर डायरेक्टली फ्लावर्स बनेंगे, ठीक है। अब आप कहोगे कि ये तो ये ब्रांचेस नहीं है बेटा, ये फ्लावर का पेडिसल है, कि ये फ्लावर का जो स्टाक होता है जिसको आप पेडिसल कहते हैं ये वही है। दिस इज पेडिसल आर स्टाक ऑफ द फ्लावर, दिस इज कॉल्ड द पेडेंकल, ठीक है। तो जिस जो होल पेडेंकल है ये अनब्रांचड है एंड फ्लावर्स आर डायरेक्टली बॉर्न ऑन द पेडेंकल। दिस काइंड ऑफ रेस मोस इनफ्लोरसेंस इज कॉल्ड अ सिंपल रेस मोस इनफ्लोरसेंस, दैट मीन्स पेडेंकल इज अनब्रांचड, राइट। इसमें भी इस डायग्राम में भी आप देख सकते हो, ये रेड रेड जो है ये फ्लावर्स है और ये फ्लावर का स्टाक है जिसको आप पेडिसल कहते हैं और ये पेडेंकल है। तो पेडेंकल पे डायरेक्टली फ्लावर्स बन रहे हैं, पेडेंकल ब्रांचड नहीं है बट अनब्रांचड है। तो दिस इज सिंपल रेस मोस इनफ्लोरसेंस, right? Now, इस रेसमोस सिंपल रेसमोस इनफ्लोरसेंस के भी टाइप्स है। सबसे पहला जो सिंपल रेसमोस इनफ्लोरसेंस का टाइप है दैट इज रेसमी। तो सिंपल आपको याद रह गया, जो पेडेंकल है वो अनब्रांचड होगा। रेसमोस का मतलब है जो पेडेंकल होगा दैट डज नॉट टर्मिनेट इन टू अ फ्लावर, वो कंटिन्यूसली इनडेफिनेटली ग्रो करता है और फ्लावर लिटरली बनते रहते हैं, राइट। अब इस सिंपल रेसमोस इनफ्लोरसेंस का जो पहला टाइप है दैट इज कॉल्ड रेसमी, राइट। इसमें क्या होता है, जो इट इज दैट काइंड ऑफ इन्फ्लोरसेंस विद कॉमन इलोंगेटेड पेडेंकल, कॉमन इलोंगेटेड पेडेंकल, दैट मीन्स ये अगर इलोंगेटेड मीन्स बहुत लंबा चौड़ा पेडेंकल होता है इसका, राइट। लेकिन जो फ्लावर्स इस पे बनेंगे, जैसे आप इनमें भी देख सकते हो, जो फ्लावर्स इस पे बनेंगे वो स्टॉक्ड फ्लावर्स होंगे, स्टॉक्ड मीन्स उनमें बहुत लंबा पेडिसल होगा, ठीक है, उनमें स्टाक प्रेजेंट होगा ही इस तरह से। जैसे आप इस फ्लावर में भी देख सकते हो, ये फ्लावर है, ये फ्लावर का स्टाक है, राइट, ये फ्लावर है और ये फ्लावर का स्टाक है। दैट मीन्स स्टाक्ड फ्लावर्स आर अरेंज्ड ऑन ए पेडेंकल, इलोंगेटेड पेडेंकल, राइट। दिस काइंड ऑफ सिंपल रेसमोस इनफ्लोरसेंस इज कॉल्ड द रेसमी। एंड जो फ्लावर का अरेंजमेंट होगा वो अगेन एक्रोपेटल मैनर में होगा, दैट मीन्स यंगर टूवर्ड्स द टॉप एंड ओल्डर टूवर्ड्स द बेस, राइट। ये ओल्ड फ्लावर्स होंगे इस साइड में और ये यंग फ्लावर्स होंगे इस साइड में, राइट। दिस काइंड ऑफ इन्फ्लोरसेंस यू विल फाइंड इन मस्टर्ड, रेडिश और भी बहुत सारे हैं। जैसे इसमें आप देख सकते हो कि मस्टर्ड का प्लांट है, राइट। सो रेसमी क्या है, रेसमी इज ए काइंड ऑफ सिंपल रेसमोस इन्फ्लोरसेंस विद इलोंगेटेड पेडेंकल, पेडेंकल इसका लंबा चौड़ा होता है लेकिन जो फ्लावर्स उस पर बनेंगे उनमें स्टॉक्स होंगे, बस ये डिफरेंस याद रखना है। स्टॉक्ड फ्लावर्स आर प्रेजेंट ऑन द पेडेंकल एंड फ्लावर्स आर अरेंज्ड इन एक्रोपेटल मैनर। सेकेंड टाइप ऑफ दिस सिंपल रेसमोस इन्फ्लोरसेंस इज स्पाइक। ये भी बिल्कुल और बिल्कुल रेसमी जैसा ही है, ठीक है, बट एक डिफरेंस है वहां पर, एक ही डिफरेंस है, ठीक। वहां पर मैंने कहा था जो पेडेंकल इलोंगेटेड होता है, पेडेंकल यहां पर भी इलोंगेटेड होता है, लेकिन वहां पर स्टॉक्ड फ्लावर्स थे, यहां पर स्टॉक्ड फ्लावर्स नहीं है, यहां पर सेसाइल फ्लावर्स है जिनके पास स्टॉक नहीं है, राइट। डायरेक्टली इस पे बॉर्न हो जाते हैं स्टॉकलेस फ्लावर्स, ठीक है, जिनको आप कहते हैं सेसाइल या जिनमें पेडिसल नहीं होता है, राइट। इस पे डायरेक्टली इस पे बन जाते हैं। दिस इज द ओनली डिफरेंस बिटवीन रेसमी एंड स्पाइक। वो रेसमी में पेडेंकल इलोंगेटेड एंड स्टॉक्ड फ्लावर्स आर फॉर्मड ऑन पेडेंकल, और स्पाइक में पेडेंकल इलोंगेटेड अगेन दैट मीन्स लंबा चौड़ा होगा लेकिन फ्लावर्स जो इस पे बन जाएंगे वो फ्लावर्स सेसाइल होंगे, उनके पास स्टॉक प्रेजेंट नहीं होगा,
ठीक है, दैट मींस द रेसमोसोम विद कॉमन इलांगेटेड पेडेंकल जो हमने देखा, बट हैविंग सेसाइल फ्लावर्स अरेंज्ड इन एक्रोपेटल मैनर। इसमें आप देख लो डायग्राम में, इसमें किसी फ्लावर में आपको स्टॉक लग रहा है, किसी फ्लावर में भी स्टॉक नहीं है, ठीक। और एक्रोपेटल अरेंजमेंट होगा, दैट मींस यंगर टुवर्ड्स द टॉप एंड ओल्डर टुवर्ड्स द बेस। दिस काइंड ऑफ सिंपल रेसमोसोम फ्लोरेसेंस इज कॉल्ड स्पाइक, राइट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ दिस सिंपल रेसमोसोम फ्लोरेसेंस कैटेकन। कैट ये बिल्कुल स्पाइक की तरह ही होता है। स्पाइक का मतलब होता है जो फ्लावर्स होंगे सेसाइल होंगे। अगर ये पेडेंकल है, इस पे जो फ्लावर्स बनेंगे वो सेसाइल फ्लावर्स होंगे। सेसाइल मीन्स उनके पास स्टॉक प्रेजेंट नहीं होगा, राइट। फिर डिफरेंस क्या है स्पाइक और कैटेकन में? यहां पर जो पेडेंकल होगा वो पेंडुलस होगा। पेंडुलस का मतलब होता है हैंगिंग होता है, ये लटका हुआ, ये इरेक्ट नहीं होगा, ये लटका हुआ होगा, ठीक है। जैसे आप इसमें भी देख सकते हो, ठीक है, जैसे इसमें भी देख सकते हो लटका हुआ है, जैसे इसमें देख सकते हो लटका हुआ है, ठीक है। इस तरह के इन सिंपल रेसमोसोम इन्फ्लोरेसेंस को कहते हैं कैटेकन। तो बेसिकली स्पाइक ही होता है, लेकिन जो पेडेंकल होता है, पेडेंकल इज पेडेंकल इज पेंडुलस। पेंडुलस का मतलब है हैंगिंग, पेंडुलम की तरह हैंगिंग होता है, और इसमें मोस्टली यूनिसेक्सुअल सेसाइल फ्लावर्स होते हैं, लेकिन सेसाइल के होंगे, राइट। दिस यू विल फाइंड दिस काइंड ऑफ इन्फ्लोरेसेंस इज मलबरी, इन्फ्लोरेसेंस इन मलबरी। आई होप आपको ये समझ आ गया स्पाइक और कैटेकन में क्या फर्क है। स्पाइक और कैटेकन सिमिलर हैं, सिर्फ फर्क ये है स्पाइक में क्या है, स्पाइक में सेसाइल फ्लावर्स होंगे, इसमें भी सेसाइल फ्लावर्स होंगे, लेकिन वहां पर इरेक्ट पेडेंकल होगा, लेकिन यहाँ पर पेंडुलस हैंगिंग होता है। दिस द ओनली डिफरेंस बिटवीन कैटेकन एंड स्पाइक, राइट। नेक्स्ट टाइप ऑफ दिस सिंपल रेसमोस इन्फ्लोरेसेंस इज कॉरम, ठीक है, इट्स अ कॉरम टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस। ये भी रेशमी की तरह ही होता है, ठीक है, विद लिटिली शॉर्ट पेडेंकल। रेशमी में हमने क्या देखा था, जो पेडेंकल होता था उस पे स्टॉक्ड फ्लावर्स बन जाते थे। अगर आप रेशमी फिर से याद करो, ये इलोंगेटेड पेडेंकल, इस पे स्टॉक्ड फ्लावर्स बन जाते थे, जिस पे लंबे चौड़े स्टॉक रहते थे या जिनके पेडिसल होते थे, ठीक, इस तरह से। लेकिन अब डिफरेंस क्या है रेशमी और कॉरम्ब में? यहाँ पर जो पेडेंकल होता है थोड़ा छोटा होता है, और जो इमेज ऑफ लवर फ्लावर्स हैव मच इलोंगेटेड पेडिसल्स। लेकिन जो बेस की तरफ फ्लावर्स होंगे, यहाँ पर फ्लावर नहीं होगा इसका, ये यहाँ पर गलत आ गया। जो बेस की तरफ फ्लावर्स होंगे, ये फ्लावर्स ये बेस की तरफ हैं, इनके स्टाकस बहुत बड़े होंगे, और जो टॉप की तरफ फ्लावर्स होंगे एपेक्स, उनके फ्लावर्स बहुत छोटे होंगे, ठीक है। तो इस छोटे बड़े होने की वजह से ये जो सारी फ्लावर्स दे कम टू लाई एट सेम लेवल, सारे एक लेवल पे आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो लवर फ्लावर्स होते हैं उनके स्टॉक बहुत लंबे होते हैं, और जो एपेक्स की तरफ फ्लावर्स होते हैं उनके स्टॉक बहुत छोटे होते हैं। तो इसकी वजह से ऑल फ्लावर्स कम टू लाई एट द सेम लेवल, सारे फ्लावर्स एक ही लेवल तक पहुंच जाते हैं फाइनली। इस तरह की रेशमी को या इस तरह के इन्फ्लोरेसेंस को आप कहते हैं कॉरम्ब इन्फ्लोरेसेंस। यू विल फाइंड दिस टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस इन कैंडीडाफ्ट, राइट। तो इस तरह से अगर मैं यहां पर डायग्रामेटिकली आपको दिखा दूं, ये पेडेंकल है, राइट, ये बेस की तरफ फ्लावर है, इसका लंबा होगा ये पेडिसल या स्टॉक। जैसे आप ऊपर ऊपर जाएंगे पेडिसल छोटा होता जाएगा, ठीक है, जैसे आप ऊपर ऊपर जाएंगे पेडिसल छोटा होता जाएगा, लेकिन सारे फ्लावर्स फाइनली आपको एक ही लेवल तक आएंगे बिकॉज ऑफ द लेंथ ऑफ देयर स्टॉक्स आर पेडिसल्स, राइट। दिस काइंड ऑफ इन्फ्लोरेसेंस इज कॉल्ड कॉरम्ब। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस इज कॉल्ड अम्बल। अम्बल मीन्स इट इज लाइक एन अम्ब्रेला, इस तरह से ये अम्ब्रेला टाइप होता है। क्यों? इसमें भी इट्स ए मॉडिफाइड रेशमी, दैट मीन्स फ्लावर्स क्या होंगे रेशमी में, क्या होते हैं स्टॉक्ड फ्लावर्स, दैट मीन्स विद पेडिसल्स होते हैं। अब अम्बल और कैटेकन, ये कॉरम्ब और अम्बल में क्या फर्क है? कॉरम्ब में हमने देखा जो पेडेंकल होता है उस पे जो लवर फ्लावर्स होते हैं उनके स्टॉक लंबे होते हैं, और जो अपर फ्लावर्स होते हैं उनके स्टॉक छोटे होते जा रहे, और फाइनली वो एक ही लेवल तक सारे फ्लावर्स पहुंच जाते हैं, इस तरह से एक ही लेवल तक आ जाते हैं वो। अब यहाँ पर क्या है, जो पेडेंकल होगा इस तरह से, अगर ये पेडेंकल है इस पे जो फ्लावर्स बनेंगे दे हैव नियरली इक्वल लेंथ ऑफ पेडिसल्स,
जो फ्लावर्स इस पे बनेंगे उन सब की लेंथ ऑफ पेडिसोल्स इज सिमिलर. फॉर एग्जांपल यहाँ से एक फ्लावर बन गया, इसकी लेंथ इतनी है, यहाँ से दूसरा फ्लावर बन गया, इसकी लेंथ भी इतनी है, यहाँ से तीसरा फ्लावर बन गया, इसकी लेंथ पेडिसल की लेंथ इस तरह से पेडिसल सारे फ्लावर्स की पेडिसल्स की लेंथ सिमिलर है. इसमें आप देख सकते हो, ठीक है, सिमिलर है सब की लेंथ पेडिसल. अगर आप देखोगे इस डायग्राम में सारे पेडिसल्स की लेंथ सिमिलर है, तो इसकी वजह से भी जो क्या नाम है इसका, जो सारे फ्लावर्स हैं एक ही लेवल तक आ जाते हैं. तो इस तरह की इन्फ्लोरसेंस को आप अम्बल इन्फ्लोरसेंस कहते हैं. दैट मीन्स द इन्फ्लोरसेंस इन विच द फ्लावर्स हैव पेडिसल्स ऑफ नियरली इक्वल लेंथ. सारे फ्लावर्स की पेडिसल्स की लेंथ सेम होगी एंड दे सीम टू अराइज फ्रॉम द सेम पॉइंट एट द एपेक्स ऑफ द पेडेंकल. फिर जब आप नीचे से या ऊपर से देखोगे फ्लावरों का, आपको लगेगा ये सारे फ्लावर्स एक ही पॉइंट से निकले हैं, बट एक ही पॉइंट से वो नहीं निकले होते, ठीक है. बेसिकली उनके पेडिसल्स बराबर इक्वल लेंथ के होते हैं, इसी वजह से हमें लगता है वो एक ही पॉइंट से निकले हुए हैं, राइट. दिस काइंड ऑफ, और फाइनली किस शेप का बन जाता है, अम्ब्रेला शेप. इस तरह से आपने देखा होगा अम्ब्रेला शेप बनता है, ठीक है. इस तरह का इन्फ्लोरेसेंस यू विल फाइंड इन सेंटेला एशियाटिका, एक प्लांट है, उसके फ्लावर्स में आपको या इन्फ्लोरेसेंस में आपको अम्बल टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस देखने को मिलेगा. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इन्फ्लोरेसेंस इज कैपेट्यूलम, कैपेट्यूलम टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस. यहाँ अभी तक हम कह रहे थे पेडेंकल इलोंगेटेड होता है, ऐसे लंबा चौड़ा होता है, लेकिन इस कैपेट्यूलम में क्या है, इसमें जो पेडेंकल है वो फ्लैटनड होगा एंड दैट इज कॉल्ड द रिसेप्टिकल. यहाँ पर जो मेन एक्सिस होगी वो फ्लैटनड होगी. देखो इस तरह से फ्लैटनड हो सकती है, कन्वेक्स हो सकती है, कनकेव हो सकती है, स्फेरिकल हो सकती है, ठीक है, बट इलोंगेटेड नहीं होती है, ठीक. एंड इसी पे छोटे छोटे फ्लावर्स बन जाएंगे, बट स्मॉल सेसाइल फ्लावर्स इस पे डेवलप हो जाएंगे, ठीक. स्मॉल सेसाइल फ्लावर्स विल डेवलप ऑन दिस, ठीक है. एंड दीज इन फ्लावर्स का अरेंजमेंट क्या होगा, सेंटिपेटल अरेंजमेंट होगा इनका. सेंटिपेटल का क्या मतलब है, जो यंग फ्लावर्स होंगे वो सेंटर की तरफ होंगे, ये सेंटर है, सेंटर की तरफ यंग फ्लावर्स होंगे, और पेरिफेरी की तरफ आप देखोगे ओल्ड फ्लावर्स होंगे, ठीक है. जो पेरिफेरी है यहाँ पर ओल्ड फ्लावर्स देखोगे आप, और बीच में आपको मिलेंगे यंग फ्लावर्स, राइट. दिस काइंड ऑफ अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स इज कॉल्ड सेंटिपेटल अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स सेंटिमेंटल मैनर, ठीक. तो दिस टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस कॉल्ड कैपिटुलम. तो क्या समझ आया आपको, कैपिटुलम में जो मेन एक्सिस होती है वो फ्लैटनड होते हैं, उसको हम कहते हैं रिसेप्टिकल. अब वो रिसेप्टिकल किसके शेप का हो सकता है, ये कन्वेक्स भी हो सकता है, कनकेव भी, स्फेरिकल भी, और फ्लैट. और उसी पे फ्लावर्स बन जाते हैं न्यूमरस, बहुत सारे स्मॉल सेसाइल फ्लावर्स कॉल्ड फ्लोरेट्स. उन छोटे छोटे फ्लावर्स को आप कहते हैं फ्लोरेट, जैसे आप इसमें देख सकते हो, इस सनफ्लावर की फ्लावर में, राइट. द फ्लावर दीज फ्लोरेट्स आर अरेंज्ड इन सेंटिपेटल मैनर. अब जो ये छोटे छोटे फ्लावर्स यहाँ पर बन गए, इनका अरेंजमेंट क्या होगा, इनका अरेंजमेंट सेंटिपेटल होगा. दैट मीन्स यंग फ्लावर्स टूवर्ड्स सेंटर होंगे और ओल्ड फ्लावर्स टूवर्ड्स पेरिफेरी होंगे, राइट. सो यू विल फाइंड दिस काइंड ऑफ इन्फ्लोरेसेंस इन सनफ्लावर एंड मरीगोल्ड, राइट. नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट इज, हाँ, जो ये सिंपल कंप्लीट हो गया. तो सिंपल में हमने देखा, सिंपल इन्फ्लोरेसेंस में सबसे पहले हमने देखा उसमें रेशमी, उसके बाद हमने देखा स्पाइक, उसके बाद देखा कैटेकिन, उसके बाद देखा कोरम्ब, उसके बाद देखा अम्बल, राइट. अब यही, अब दूसरा काइंड जो है कंपाउंड रेसकोर्स इन्फ्लोरेसेंस. सिंपल में क्या था, जो पेडेंकल अनब्रांचर था, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पेडेंकल उनमें अनब्रांचड होता था, तो उसी पे फ्लावर्स डायरेक्टली बनते थे. अगर आप सेसाइल ये स्टॉक्ड फ्लावर्स थे वो रेशमी बनता था, अगर सेसाइल फ्लावर्स थे वो स्पाइक बनता था, अगर पेंडुलस ये था हैंगिंग पेडेंकल था तो वो कैटेकिन बनता था, अगर अम्बल था, अम्बल का मतलब था जब जो बेस की तरफ फ्लावर है उनका पेडिसल लंबा होता है, और टिप की तरफ जो फ्लावर्स है उनका पेडिसल छोटा होता है, उसकी वजह से सारे फ्लावर्स एक ही लेवल तक आ जाते हैं, ठीक है. उसके बाद हमने देखा और अम्बल, अम्बल में अम्ब्रेला शेप बनता है, क्यों, क्योंकि जो फ्लावर्स का जो सारे फ्लावर्स का जो स्टॉक या पेडिसल होता है वो इक्वल लेंथ का होता है, इसलिए लगता है वो एक ही पॉइंट से निकले हुए होते हैं, राइट.
नाउ लेकिन सब में क्या था, पेडेंकल अनब्रांचर था। अब कंपाउंड में जाएंगे, कंपाउंड में सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो पेडेंकल है वो ब्रांचर्ड होगा। डायरेक्टली पेडेंकल पे नहीं बनेंगे फ्लावर्स बट उसकी ब्रांचेस पे बनेंगे फ्लावर्स, वहां पर सिंपल में डायरेक्टली पेडेंकल पे फ्लावर्स बनते थे, ठीक है। सो द इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ दिस कंपाउंड इनफ्लोरेसेंस इज द पेडेंकल इज ब्रांचर्ड। बस ये चीज आपको याद रखना है। देखो आप ये वाला इस डायग्राम में देख लो, ये मेन एक्सिस है, ठीक है, मेन पेडेंकल है, दिस इज द फर्स्ट ब्रांच ऑफ पेडेंकल, दिस इज द सेकंड ब्रांच ऑफ पेडेंकल, दिस इज द थर्ड ब्रांच, इसी तरह से ऊपर पे। अब देखो फ्लावर्स किस पे बन रहे हैं, ब्रांचेस पे बन रहे हैं, ठीक। दिस काइंड ऑफ इनफ्लोरेसेंस कॉल कंपाउंड रेसमोस इनफ्लोरेसेंस। नाउ इसके भी अपने टाइप्स हैं। सबसे पहला जो इसका टाइप है पेनिकल, जिसको आप कहते हैं, ठीक है, इट्स ए टिपिकल रेसमी, ठीक है। ये जो आपने देखा था वहां पर जब रेशमी पढ़ा था हमने, रेशमी में हमने देखा जो पेडेंकल रेशमी, अगर आप याद करो रेशमी इस तरह से इलांगेटेड पेडेंकल और स्टॉकड़ फ्लावर्स इस पे बन जाते थे। दैट मीन जो फ्लावर्स इस पे अरेंज थे वो स्टॉकड़ थे, उनके अच्छे खासे पेडिसल्स थे या स्टॉक्स थे, ठीक। लेकिन यहां पर क्या है, जो पेडेंकल है सबसे पहले वो ब्रांचड होगा एंड उन्हीं ब्रांचेस पे फिर पेडिसलेट फ्लावर्स बॉर्न होंगे, ठीक है। दिस इज द, यहां पर फ्लावर नहीं बनेगा, ये गलत है, ठीक। ये मेन एक्सिस है, मेन पेडेंकल है, ठीक। ये ब्रांच है, दिस इज द फर्स्ट ब्रांच ऑफ द दिस पेडेंकल, इस ब्रांच पे फ्लावर्स बनेंगे, राइट। और फ्लावर्स क्या होंगे, स्टॉकड फ्लावर्स। देखो इसमें भी स्टॉक प्रेजेंट है, सारे फ्लावर्स में स्टॉक देखोगे आप, ठीक है। एंड फ्लावर्स का अरेंजमेंट क्या होगा, एक्रोपेटल, एक्रोपेटल मीन्स ओल्डर टुवर्ड्स द बेस, यंगर टुवर्ड्स द एपेक्स, राइट। यू विल फाइंड दिस पेनिकल टाइप ऑफ कंपाउंड इनफ्लोरेसेंस इन योका, कैशिया फिस्टुला, यू विल फाइंड इन दिस प्लांट्स द कंपाउंड टाइप, पेनिकल कंपाउंड टाइप ऑफ रेसमोस इनफ्लोरेसेंस। सेकेंड इज कंपाउंड बट स्पाइक बट कंपाउंड, वहां पर स्पाइक थी सिंपल, जब हमने स्पाइक पढ़ा था वहां पर जो पेडिकल था स्पाइक सिंपल का जब पढ़ा था, पेडेंकल इलांगेटेड था और उस पर सेसाइल फ्लावर्स बनते थे, सेसाइल मीन्स उनके पास स्टॉक्स नहीं होते थे जो डायरेक्टली बॉर्न होते थे पेडेंकल पे। लेकिन यहाँ पर क्या है, अब कंडीशन वही है, सिर्फ क्या है, पेडेंकल जो होगा ब्रांचड होगा और ब्रांचेस पे फिर सेसाइल फ्लावर्स बन जाएंगे। ये है पेडेंकल के ब्रांचेस, अब इस पे सेसाइल फ्लावर्स बन जाएंगे, बाकी कुछ नहीं है, ये बिल्कुल स्पाइक जैसा ही है। लेकिन एक चीज याद रखना है, पेडेंकल ब्रांचेड होगा और ब्रांचेस पे फिर सेसाइल फ्लावर्स बन जाएंगे, राइट। सो यू विल फाइंड दिस काइंड ऑफ इनफ्लोरेसेंस इन ग्रासेस, ठीक। एंड ये भी याद रखना है कि अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स इज एक्रोपेटल, दैट मीन्स यंगर टुवर्ड्स द एपेक्स एंड ओल्डर टुवर्ड्स द बेस। नेक्स्ट इज कंपाउंड कोरम, ठीक है। सबसे पहले आप फिर से कोरम सिंपल याद करो, कोरम सिंपल का मतलब था जो पेडेंकल था एलोंगेटेड एंड अनब्रांचड, उस पे स्टॉकड फ्लावर्स बन जाते थे, लेकिन जो बेस की तरफ फ्लावर्स होते थे उनका स्टॉक लंबा होता था, फिर आगे फ्लावर बनता था, ठीक, इस तरह से। और जो ऊपर वाले फ्लावर्स थे उनका स्टॉक छोटा था, ठीक है, इस वजह से सारे फ्लावर्स एक ही लेवल तक पहुंच जाते थे। तो इसको हमने कहा था सिंपल कोरम, क्योंकि सारे फ्लावर्स एक ही लेवल तक आ जाते थे, बिकॉज द फ्लावर्स ऑफ टुवर्ड्स द बेस है लॉन्गर पेडिसल एंड फ्लावर्स टुवर्ड्स द एपेक्स है शॉर्टर पेडिसल, बिकॉज ऑफ दिस ऑल फ्लावर्स कम टू लाई एट द सेम लेवल। ये हमने कोरम में देखा, यहाँ पर भी यही है। लेकिन सबसे पहली बात यहाँ पर याद रखनी है, जो पेडेंकल होगा सबसे पहले वो ब्रांचड होगा, ये है ब्रांचेस ऑफ पेडेंकल, क्योंकि हम कंपाउंड पढ़ रहे हैं, ठीक। इन्हीं ब्रांचेस पे अब कोरम्ब डेवलप होगा, दैट मींस यहां पर अब कोरम्ब डेवलप होगा ब्रांचेस पे, ठीक है, ब्रांचेस पे अब कोरम्ब डेवलप होगा, ठीक, हर किसी ब्रांच पे। इसी तरह इसमें आप देख सकते हो यहाँ पर सारी फ्लावर दे फ्लावर कम टू लाई एट द सेम लेवल, बिकॉज द लोअर फ्लावर्स हैव लॉन्गर पेडिसल्स एंड अपर फ्लावर्स हैव शॉर्टर पेडिसल्स। सो दिस काइंड ऑफ कंपाउंड कोरम इज, दिस इनफ्लोरेसेंस कॉल्ड कंपाउंड कोरम। एंड यू विल फाइंड दिस काइंड ऑफ इनफ्लोरेसेंस काली फ्लावर, ब्रासिका ओलेरियसा, जिसका बॉटनिकल नेम ये है। सारे फ्लावर्स एक ही लेवल तक पहुंच जाते हैं, क्यों, बिकॉज ऑफ द लोअर फ्लावर्स हैव लॉन्गर पेडिसल्स एंड अपर फ्लावर्स है शॉर्टर पेडिसल्स। बट यहाँ पर पॉइंट याद रखना है, कोरम, सिंपल कोरम और कंपाउंड कोरम में क्या फर्क है, सिंपल कोरम में पेडेंकल अनब्रांचड होता है, डायरेक्टली पेडेंकल पे बन जाता है कोरम, लेकिन यहाँ पर पेडेंकल ब्रांचड होता है, ब्रांचेस पे कोरम डेवलप हो जाता है, राइट।
नेक्स्ट टाइप ऑफ इनफ्लोरसेंस इज द कॉरम कंपाउंड अम्बल. सिंपल यहां पर भी अम्बल होगा ठीक, लेकिन सबसे पहले हम अम्बल याद करेंगे. फिर से अम्बल में क्या था, जो पेडेंकल था इलोंगेटेड था और उसपे जो फ्लावर्स थे वो उन सब फ्लावर्स सारे फ्लावर्स का स्टॉक इक्वल लेंथ का था, सारे फ्लावर्स का स्टॉक इक्वल लेंथ का था और लगता था वो सारे फ्लावर्स एक ही पॉइंट से निकले हुए हैं ठीक. ये अम्बल था और फाइनली क्या बन जाता है, अम्ब्रेला शेप राइट. लेकिन अब सबसे पहली बात यहां पर क्या रखनी याद रखनी है, जो पेडेंकल होगा सबसे पहले उस पेडेंकल की ब्रांचेस निकलेगी. देखो ये पेडेंकल की ब्रांचेस निकल गई क्योंकि कंपाउंड है तो ब्रांचेस तो सबसे पहले होंगे और हर किसी ब्रांच पे अब बनेगा अम्बल. यहां पर आप देख सकते हो हर किसी ब्रांच पे बन रहा है यहां पर अम्बल ठीक है. रेस्ट इज सेम जैसा अम्बल में हमने देखा था राइट. सो ईच ब्रांच बियर्स द अम्बल लाइक इनफ्लोरेसेंस. अब हर ब्रांच पे अम्बल इनफ्लोरेसेंस डेवलप हो जाता है ठीक. दिस टाइप ऑफ इनफ्लोरेसेंस यू विल फाइंड इन कोरिएंडर ठीक है. इस तरह का इनफ्लोरेसेंस फिर बन जाता है अम्ब्रेला शेप ठीक. दिस इज कंपाउंड अम्बल. नाउ सेकंड टाइप ऑफ इनफ्लोरेसेंस, अब रेसमोस कंप्लीट हो गया. अब सेकंड टाइप ऑफ इनफ्लोरेसेंस है साइमोस इनफ्लोरेसेंस. जो हमने अभी तक पढ़े वो टाइप्स ऑफ रेसमोस इनफ्लोरेसेंस के थे ठीक. अब साइमोस इनफ्लोरेसेंस है रेसमोस. अब याद करो रेसमोस में हमने देखा जो पेडेंकल होता है उसके टिप पे फ्लावर कभी नहीं बनता है. दिस टिप ग्रोज इनडेफिनेटली एंड फ्लावर्स आर बॉर्न लेटरली ऑन द पेडेंकल ठीक है. फ्लावर्स लेटरली बन जाते हैं पेडेंकल पे राइट. तो याद रखना है यहां पर जो ग्रोइंग टिप होता है वो इंडेफिनिट ग्रोथ का होता है, वो अनलिमिटेड ग्रोथ होता है, वो कंटिन्यूसली ग्रो करता रहता है. फ्लावर्स आर बॉर्न ऑन लेटरल ब्रांचेस. अब साइमोस में आ जाते हैं. साइमोस का मतलब है जो पेडेंकल होता है दैट टर्मिनेट्स इनटू अ फ्लावर. उसके टिप पे भी फ्लावर, जैसे छोटा थोड़ा सा बड़ा हो गया पेडेंकल उसके टिप पे फ्लावर निकल गया, अब वो आगे नहीं बढ़ेगा ठीक है. अब फिर ब्रांचेस निकलेंगे इसके ठीक है. अब उन ब्रांचेस पे बनेंगे फ्लावर्स और वो ब्रांच भी टर्मिनेट हो जाएगी फ्लावर में राइट. दिस काइंड ऑफ इनफ्लोरेसेंस साइमोस इनफ्लोरेसेंस ठीक. दैट मींस द टाइप ऑफ इनफ्लोरेसेंस इन व्हिच द मेन एक्सिस टर्मिनेट्स इनटू अ फ्लावर ठीक है. जो मेन एक्सिस है वो टर्मिनेट हो जाती है फ्लावर में. यहां पर आप देख सकते हो, इसमें देख सकते हो ये मेन एक्सिस ऑफ द फ्लावर है, मेन एक्सिस है, मेन पेडेंकल ये है, इस पे डायरेक्टली फ्लावर बन जाता है, अब ये आगे नहीं बढ़ सकता है ठीक. जो मेन एक्सिस इज हैविंग लिमिटेड ग्रोथ, इसका मतलब यह है कि ये आगे नहीं बढ़ सकते इसलिए लिमिटेड ग्रोथ है. वहां पर थी इंडेफिनिट ग्रोथ क्योंकि फ्लावर नहीं बनाता था रेसमोस में ठीक. फर्दर ग्रोथ टेक्स प्लेस बाय लेटरल ब्रांचेस, इसमें जो पेडेंकल पे लेटरल ब्रांचेस बनेंगी उसी पे ये बाकी ग्रोथ होगा फ्लावर्स का ठीक है. लेकिन वो ब्रांच भी टर्मिनेट हो जाएगी फ्लावर में ठीक. फिर दूसरी ब्रांच पे ब्रांच निकलेगी, वो ब्रांच भी टर्मिनेट हो जाएगी फ्लावर में ठीक. लेटरल ब्रांचेस विच आल्सो टर्मिनेट इनटू फ्लावर. अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स इज बेसिपिटल. अब यहां पर दूसरा अरेंजमेंट आ गया बेसिपिटल. अभी तक हमने देखा था एक्रोपिटल, दैट मींस यंगर फ्लावर्स टुवर्ड्स द टॉप, ओल्डर फ्लावर्स टुवर्ड्स द बेस. नाउ द बेसिपिटल इज यंगर फ्लावर्स टुवर्ड्स द बेस एंड ओल्डर फ्लावर्स टुवर्ड्स द टॉप. दैट मींस जो लोअर फ्लावर्स होंगे वो यंग होंगे और अपर फ्लावर्स जो होंगे वो ओल्ड होंगे राइट ठीक है. देखो यहां पर ये नीचे वाले फ्लावर्स हैं ये यंग है और ऊपर वाले फ्लावर्स ओल्ड होंगे. अगेन अपोजिट टू दैट ऑफ एक्रोपेटल अरेंजमेंट राइट. दिस इज साइमोस टाइप ऑफ इनफ्लोरेसेंस. आई होप यू गॉट दिस. साइमोस मीन्स जो मेन पेडेंकल होगा दैट टर्मिनेट्स इनटू अ फ्लावर हैव लिमिटेड ग्रोथ, फर्दर ग्रोथ टेक्स प्लेस बाय लेटरल ब्रांचेस विच आल्सो टर्मिनेट इनटू अ फ्लावर. इसमें जो अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स होगा वो बेसिपिटल होगा, दैट मीन्स यंगर टुवर्ड्स द बेस ओल्डर टुवर्ड्स द टॉप. लेकिन एक्रोपेटल में अपोजिट था, ओल्डर टुवर्ड्स द बेस यंगर टुवर्ड्स द टॉप ठीक है. जैसे आप इसमें इस डायग्राम में देख सकते हो, दिस इज बेस पेटल, दिस इज द न्यू फ्लावर यंगर फ्लावर, दिस इज द ओल्डर फ्लावर ठीक है. न्यू फ्लावर टूवर्ड यंगर फ्लावर टूवर्ड्स द बेस एंड ओल्डर फ्लावर टूवर्ड द टॉप. दिस काइंड ऑफ इनफ्लोरेसेंस इज कॉल्ड साइमोस इनफ्लोरेसेंस. Now, before we discuss the families, let us see what is the floral diagram. आप जो हमने floral characters इतने पड़े flower, ये flower में इतने sepals होते हैं, petals होते हैं, androecium होता है, gynoecium होते हैं, fused होते हैं या free होते हैं, जो हमने previous lectures में भी complete किया. अब उसको हम symbol से दिखाते हैं to form a floral diagram. Let's first see what is a floral diagram. Floral diagram means the diagrammatic representation of floral characters of a plant or a family.
फॉर एग्जाम्पल आप पोटैटो के प्लांट ले लो, उसके जो फ्लावर्स में है आप उनको डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट कर सकते हो उसके फ्लोरल कैरेक्टर्स। तो आपको हर फ्लोरल कैरेक्टर का एक सिंबल मिलेगा, उस सिंबल को आपको यूज करना है, ठीक है। सो व्हेन यू डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट द फ्लोरल कैरेक्टर्स ऑफ एनी प्लांट और एनी फैमिली, दैट इज कॉल्ड द फ्लोरल डायग्राम, दैट डायग्राम इज कॉल्ड फ्लोरल डायग्राम, राइट। सो यू वी यूज डिफरेंट डिफरेंट सिंबल्स इन फ्लोरल डायग्राम। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि वो सिंबल्स क्या होते हैं। सबसे पहला है अगर फ्लावर ब्रैक्टीड है, ब्रैक्टीएट मीन्स अगर ये फ्लावर है, फॉर एग्जाम्पल दिस इज फ्लावर, इसके नीचे वो स्मॉल लीव लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं इस तरह से, इनको ब्रैकेट्स कहते हैं। अगर ये ब्रैकेट्स प्रेजेंट है तो फिर उस फ्लावर को हम कहते हैं ब्रैक्टीएट, जो हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ लिया है। इफ यू हैव नॉट गॉन थ्रू दैट लेक्चर, गो थ्रू दैट लेक्चर फर्स्ट, देन दिस विल बी ईजी फॉर यू, ठीक है। अगर इफ द फ्लावर इज ब्रैक्टीएट देन यू विल यूज द सिंबल बी आर, right, BR is used for the term bracteate. For example, if you are studying a flower which is bracteate, in the floral diagram you will use BR symbol for bracteate. लेकिन अगर ब्रैक्टीएट है, ये जो ब्रैकेट्स हैं ये एबसेंट है, सब में नहीं होते, किसी में होते हैं, ठीक। अगर ये ब्रैकेट्स एबसेंट है देन ई ब्रैक्टीएट, उसके लिए आप सिंबल यूज करेंगे ई सुमाल बी सुमाल आर, राइट। हो गए दो। कैलेक्स को आप डिजिग्नेट करेंगे के से, Not with C, right? Corolla को designate करेंगे C से, right? Perianth means when the sepals and petals are not differentiated, when you cannot differentiate between sepal and petal, that is called perianth. And every member of perianth is called a टेपल, जो हमने लास्ट लेक्चर्स में डिस्कस किया है। पेरियंथ को आप डिजिग्नेट करेंगे पी से, फॉर एग्जांपल अगर किसी फ्लावर में पेरियंथ है, वहां डायग्राम में किस तरह से दिखा हो गया पी की, पी से। एंड्रोशियम, एंड्रोशियम इज मेल पार्ट या स्टेमिनस, उसको आप डिजिग्नेट करेंगे ए से, राइट। गाइनोशियम, इसको आप डिजिग्नेट करेंगे जी से, ठीक। उसके बाद है, हमने डिफरेंट पोजिशंस ऑफ फ्लावर्स पढ़ा था, जब हम डिफरेंट द पोजिशन ऑफ ओवरी विद रेस्पेक्ट टू द अदर फ्लोरल पार्ट्स, तो उस वक्त हमने कहा था कि सुपीरियर ओवरी होती है एक जगह। सुपीरियर ओवरी कब होती है, अगर आपको याद हो मैंने कहा था अगर ये गाइनोशियम है, ठीक, गाइनोशियम के नीचे पाला पार्ट सुवर्ण पार्ट ओवरी होता है। अगर जो बाकी वर्ल्स है दैट इज सेपल्स पेटल्स, वो इसकी नीचे लेवल से डेवलप हो जाते हैं। If the sepals and petals develop from below the beneath the ovary and the ovary is present at the top, then this ovary is called the superior ovary, ठीक। उस superior ovary को आप दिखाओगे G से, लेकिन इसके नीचे क्या होगा, ये dash आप डालोगे, बार नीचे डालोगे आप, ठीक। और अगर आप ये ओवरी inferior होगी, inferior means inferior हमने बताया था, जब ये gynoecium है, अगर ये गाइनोशियम की ओवेरी है, ठीक, जो बाकी फ्लोरल वर्ल्स है दैट इज सेपल्स एंड पेटल्स, वो इसके ऊपर वाले लेवल से डेवलप हो जाएंगी, ठीक है। ओवरी नीचे आएगी, ओवरी नीचे होगी, इवन ये फ्यूज होती है थैलेमस के साथ, तो ऊपर वाली लेवल से बाकी वर्ल्स उठ जाते हैं, तो ओवरी नीचे आ जाती है, इसलिए आप उसको इन्फीरियर ओवरी कहते हैं। तो ये आप किस तरह से दिखाओगे, जी के ऊपर आपने बार रखना है, ठीक। मेल फ्लावर किस तरह से दिखाओगे, अगर किसी में सिर्फ स्टेमिनस है तो उसको आप इस तरह से दिखा सकते हैं मेल फ्लावर। फीमेल फ्लावर किस तरह से दिखाओगे, अगर किसी में सिर्फ गाइनोशियम है, ठीक, तो उसको आप ये जीरो नीचे प्लस वाला साइन दबा के इस तरह से, ये फीमेल होता है। अब अगर आपको बाइसेक्चुअल दिखाना है, बाइसेक्चुअल दोनों, एक तो प्लस ये फीमेल है, इसके ऊपर रखना है इस तरह से एरो, जो ये भूल गया है, ठीक है। तो ये हो गया बाइसेक्चुअल फ्लावर, दैट मीन बोथ मेल एंड फीमेल पार्ट्स आर प्रेजेंट। उसके बाद हमने सिमेट्री में पढ़ा था, दो तरह की सिमेट्री होती है, एक्टिनोमार्फिक, दैट मीन रेडियल सिमेट्री, इफ द फ्लावर कैन बी डिवाइडेड इनटू टू इक्वल पार्ट्स थ्रू एनी रेडियल प्लेन, उसको आप दिखाएंगे इस तरह से जीरो और बीच में प्लस का साइन इस तरह से, दिस कॉल्ड एक्टिनोमार्फिक, राइट। उसके बाद जाइगोमार्फिक, जाइगोमार्फिक हमने बताया था जब बायलैटरल सिमेट्री होगी, इफ द फ्लावर इज डिवाइडेड इनटू टू इक्वल पार्ट्स ओनली थ्रू वन प्लेन, राइट, यू विल डिजिग्नेट दिस जाइगोमार्फिसिटी बाय percent symbol, right? These are the different symbols used in forming the floral diagram. Now we move on to
families, and we have to study only one family as according to the new revised syllabus for 2021 session, right? Otherwise there are three families mentioned in your textbook, but according to the syllabus only one family you have to study. So the family we will study is the Solanaceae. सोलिनेसी को हम स्टडी करेंगे, जिसमें आप देख सकते हो सोलिनेसी में पोटैटोज आते हैं, सोलिनेसी में टोबैको प्लांट आता है, सोलिनेसी में ब्रिंजल आता है, सोलिनेसी में चिलीज आते हैं, ठीक है। ये सारे किस में आ जाते हैं, ये सोलिनेसी में आते हैं, ठीक। सबसे पहले देखेंगे इस सोलिनेसी में वेजिटेटिव करेक्टर्स क्या होते हैं, व्हाट आर द वेजिटेटिव करेक्टर्स ऑफ दिस सोलिनेसी प्लांट क्या होते हैं, इसकी दैट मीन स्टेम कैसा होता है, बाकी सारी चीजें कैसे होती है। प्लांट्स आर मोस्टली हर्बस, श्रब्स एंड रेयरली ट्रीज, दैट मींस जो प्लांट्स है ये हर्बेशियस और श्रब्स होते हैं, लंबे चौड़े नहीं होते, वुडी स्टेम नहीं होगा इनके पास, रेयरली ट्रीज होते हैं, कोई कोई ट्री लाइक स्ट्रक्चर थोड़ा बड़ा होता है, ठीक। स्टेम इनमें हर्बेशियस होता है, ठीक है, वीक बहुत, रेयरली वुडी, किसी में एक्सेप्शनली वुडी होता है, एरियल अबव द ग्राउंड होता है, इरेक्ट, ठीक, सिलेंड्रिकल एंड ब्रांचेड स्टेम होता है, राइट। लेकिन किसी किसी सोलानेसी जिस मेंबर में आप देखोगे द स्टेम इज अंडरग्राउंड, लाइक द बेस्ट एग्जांपल इज द पोटैटो, ठीक है, उसमें स्टेम अंडरग्राउंड होता है। उसके बाद जाएंगे हम इन्फ्लोरसेंस पे, इन्फ्लोरसेंस इसमें क्या होगा, या तो साइमोस होगा या सॉलिटरी होगा, सॉलिटरी का मतलब जब एक फ्लावर होगा, एक एक ही फ्लावर बनेगा, ठीक। साइमोस का मतलब क्या, अभी हमने डिस्कस किया, साइमोस का मतलब होता है जब जो पेडेंकल है दैट मेन पेडेंकल टर्मिनेट्स इनटू अ फ्लावर एंड द इट्स हैविंग ब्रांचेस विच आल्सो टर्मिनेट इनटू अ फ्लावर, उन्हीं ब्रांचेस पे फिर फ्लावर्स बनते हैं, ठीक है, हर कोई ब्रांच टर्मिनेट हो जाता है फ्लावर में, दैट मींस द मेन पेडेंकल इज हैविंग लिमिटेड ग्रोथ, राइट। तो इसमें साइमोस, मोस्टली साइमोस इन्फ्लोरेसेंस आपको देखने को मिलेगा। अब फ्लावर के कैरेक्टर्स ने देखेंगे कि सोलानेसी के फ्लावर्स कैसे होते हैं, वो बाइसेक्चुअल होते हैं। बाइसेक्चुअल मीन्स किस तरह से दिखाते हैं सिंबल, अगर हमें बाइसेक्चुअल दिखाना होगा, जीरो नीचे थोड़ा सा प्लस लगाना है, ऊपर एरो लगाना है, दिस इज द बाइसेक्चुअल। एक्टिनोमार्फिक होंगे, एक्टिनोमार्फिक में रेडियल सिमेट्री होगी, इसको अगर दिखाना होगा जीरो और बीच में प्लस डालते हैं, दिस इज एक्टिनोमार्फिक। अब सेपल्स कितने होते हैं, फाइव, सेपल्स फाइव होते हैं, दैट मीन्स पेंटामेरस होंगे, ठीक। यूनाइटेड होते हैं वो, जैसे जिसको हमने क्या टर्म की थी, गैमो सेपलस। परसिस्टेंट दैट मीन्स ये जल्दी नहीं गिर जाते, परसिस्टेंट, जैसे आपने ब्रिंजल में देखोगे, टमाटो में देखोगे, उसमें फ्रूट के साथ भी सेपल्स अटैच रह जाते हैं। और अरेंजमेंट ऑफ सेपल्स एंड पेटल्स क्या होगा, वेलवेट, वेलवेट मीन्स द सेपल्स विल बी टचिंग ईच अदर बट दे डू नॉट ओवरलैप, इस तरह से ये एक सेपल है, ये दूसरा सेपल है, ये तीसरा सेपल है, इस तरह से ये टच करते हैं एक दूसरे पर, दे डू नॉट ओवरलैप, इस तरह से ओवरलैप नहीं करते हैं, तो दैट काइंड ऑफ एस्टिवेशन इज कॉल्ड वेलवेट, जिसमें टच करेंगे लेकिन ओवरलैप नहीं करेंगे, राइट। अब पेटल्स देखेंगे, पेटल्स आर अगेन फाइव, पेंटामेरस पेटल्स आर अगेन यूनाइटेड, दैट मीन्स गैमो पेटल्स एंड ये वेलवेट एस्टिवेशन है, दैट मीन्स दे आर टचिंग ईच अदर, दे आर नॉट ओवरलैपिंग। अगर आपने प्लेसेंटेशन का भी वीडियो नहीं देखा, पहले प्लेसेंटेशन और एस्टिवेशन का वीडियो देख लीजिए, देन यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड दिस। एंड्रोशियम दैट मींस स्टैमिनस, स्टैमिनस भी फाइव होंगे, पेंटामेरस हैं, ठीक। बट एपिपेटलस, व्हाट इज दिस एपिपेटलस, दैट मींस व्हेन स्टैमिनस, ये जो स्टैमिन होता है, दे आर फ्यूज्ड विद द पेटलस बाय देयर फिलामेंट्स, ठीक है, इस तरह से इसको आप एपिपेटलस कंडीशन कहते हैं, राइट। गाइनोशियम बाइकार्पलरी होता है, दो कार्पल्स होते हैं, सिनकार्पस होते हैं, वो फ्यूज्ड होते हैं कार्पल्स। बाइलोक्युलर होता है, ओवरी जो होती है बाइलोक्युलर, बाइलोक्युलर मीन्स इसमें दो ही चैम्बर्स होते हैं, इस तरह से एक चैम्बर, ये दो चैम्बर, ठीक है। सुपीरियर ओवरी होती है, दैट मीन्स ओवरी ऊपर होती है, सारे उस पार्ट सेपल्स एंड पेटल्स उसके नीचे वाली लेवल से डेवलप हो जाते हैं। और एक्साइल प्लेसेंटेशन होती है, एक्साइल मीन्स इस तरह से लोक्युलर ओवरी होती है और ये एक्सल होता है और इसी एक्सल में ओव्यूल्स डेवलप हो जाते हैं, राइट। और जो फ्रूट होगा, या तो वो बेरी होगा या तो वो कैप्सूल होगा, और सीड्स एंडोस्पर्म में हो गए, और बहुत सारे सीड्स एक फ्रूट में होते हैं, राइट। सो दीज आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ फ्लावर ऑफ अ सोलानेसी फैमिली। नाउ फ्लोरल डायग्राम देख लेते हैं, इसका क्या बन जाएगा।
अभी मैंने कहा इसमें फ्लावर क्या होते हैं, एक्टिनोमार्फिक, इसलिए हमने ये वाला सिंबल यूज किया। फ्लावर्स क्या होते हैं, बाइसेक्चुअल, इसलिए हमने ये सिंबल यूज किया। कैलेक्स जो होता है वो पांच होते हैं, और फ्यूजल, इसलिए हमने इसको ब्रैकेट में रख दिया, फ्यूजल को ब्रैकेट से हम दिखा लेते हैं। उसके बाद करोला क्या होते हैं, वो भी पांच होते हैं पेंटामर्स, लेकिन वो भी फ्यूजल होते हैं, मैंने कहा था यूनाइटेड होते हैं, इसलिए आप इसको ब्रैकेट में रख लेते हैं। उसके बाद एंड्रोशियम क्या है, एंड्रोशियम क्या है, एंड्रोशियम है पांच। अब मैंने ये जो एरो ऊपर दिखाया है एंड्रोशियम की तरफ, क्यों, मैंने कहा था कि स्टैमिनस आर एपिपेटलस, दैट मींस दे आर फ्यूज्ड विद द पेटलस, दैट इज व्हाई हमने इसके ऊपर एरो रख लिया, राइट। उसके बाद गाइनोशियम है, गाइनोशियम की, उन गाइनोशियम के नीचे मैंने लाइन रख ली, ये क्यों है, क्योंकि सुपीरियर ओवरी है, राइट, और कितने बाइकार्पलरी है, दो है, राइट, तो ये है इसका फ्लोरल फार्मूला, राइट, ये फ्लोरल फार्मूला है, राइट। अब फ्लोरल डायग्राम है, ठीक, डायग्राम ये देखो, ये सेपल्स है बाहर वाले, दे आर टचिंग ईच अदर बट दे आर नॉट ओवरलैपिंग, राइट, जिसको आपने कहा वेलवेट एस्टिवेशन। उसके बाद पेटल्स पे जाओगे, पेटल्स पे वेलवेट एस्टिवेशन है, आप गिनो, दिस इज वन, दिस इज सेकेंड, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ, है ना, पांच पेटल्स सेपल्स है। अब ये गिनो, पेटल्स वन टू थ्री फोर एंड फाइव, पेटल्स भी फाइव है, ठीक, ये क्या है, एपिपेटलस है, दैट मीन्स फ्यूज्ड विद द पेटल्स, ये है स्टैमिनस एपिपेटलस, फ्यूज्ड विद द पेटल्स, दैट हम, दैट इज इस तरह से हम दिखा दिए। और ओवरी होती है बाइलॉक्यूलर, राइट, और सुपीरियर होती है, वो हम यहाँ पर नहीं दिखा सकते। दिस इज द फ्लोरल डायग्राम एंड दिस इज द फ्लोरल फार्मूला, राइट। नाउ द इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ सोलिनेसी फैमिली, इसमें हमें क्या क्या चीजें मिल जाती है जो इकोनॉमिकली हमारे लिए बहुत ज्यादा सही होता है। सबसे पहला है सोर्स ऑफ फूड, द प्लांट इज बिलोंगिंग टू द सोलिनेसी फैमिली, वी यूज एज वेजिटेबल्स लाइक पोटैटोज, लाइक टोमेटोज, लाइक ब्रिंजर, लाइक चिलीज, ऑल दीज आर यूज एज वेजिटेबल्स एंड यूज इन फूड, चिलीज आर ऑल्सो यूज इन स्पाइसेस, ठीक। सेकेंड, वी यू सम ऑफ द प्लांट्स आर ऑफ मेडिसिनल यूज विच बिलोंग टू सोलिनेसी, लाइक एट्रोपा बेलाडोना, ठीक है, दतूरा स्ट्रोमोनियम, ठीक है, दे आर ऑफ मेडिसिनल, वो एज ए मेडिसिनम, मेडिसिन बनाने में उसको यूज कर लेते हैं। नेक्स्ट, ऑर्नामेंटल प्लांट्स, सजावट के लिए हम उनको यूज करें, जैसे पिटूनिया, हाइब्रिडा, ठीक है, सिस्ट्रम डायुरैनम, ठीक है, दीज आर यूज एज ऑर्नामेंटल प्लांट्स इन लॉन्स, राइट। निकोटीना टबैकम इज यूज फॉर च्यूइंग, स्मोकिंग एंड स्निफ, आपको पता ही है किस काम, सो दिस इज द इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ द प्लांट इज बिलोंगिंग टू द फैमिली सोलिनेसी, ठीक। विद दिस वी हैव कम्प्लीटेड द चैप्टर ऑफ दिस मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स, एंड वी हैव डिस्कस्ड ओनली दोज टॉपिक्स विच आर मैंशनड इन द रिवाइज्ड सिलेबस फॉर 2021 सेशन। अगर आपको इस लेक्चर में कहीं पर भी कोई भी कन्फ्यूजन है, प्लीज़ लेट मी नो इन द कमेंट, और ये भी लिखिए कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, प्लीज़ लाइक द वीडियो, हिट द लाइक बटन एंड शेयर द चैनल विद योर फ्रेंड्स, एंड इफ यू हैव नॉट सब्सक्राइब द चैनल, सब्सक्राइब द चैनल सो दैट यू कैन गेट द रेगुलर अपडेट्स फ्रॉम माई चैनल। ओके, बाय, सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर।